व्लॉग मस्ट गो ऑन। फ्लो से व्लॉग बोलो, फ्लो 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 फ्लो, काट काट। हेलो और वेलकम दोस्तों, स्वागत है एक और नए शॉर्ट ब्लॉग पे। तो आज बेसिकली बहुत ज़्यादा बारिश हुई है कोलकाता पर, बहुत ज़्यादा मतलब हद से ज़्यादा बारिश कल भी हुआ था, आज भी है और वेदर फोरकास्ट के हिसाब से परसों भी होगा। देखते हैं क्या होता है। अभी तो मैं आया हूँ विक्रम से मिलने और विक्रम के साथ एक और नया दोस्त है हमारा, चलो उससे मिल लेते हैं। हेलो। तो ये हमारा नया दोस्त है मेरा, तुम्हारा नाम क्या है जरा बता दो। और इसका भी एक यूट्यूब चैनल है, चैनल का नाम बॉन्ग बॉय, सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ पर है रोस्टिंग और ब्लॉगिंग भी आने वाला है बहुत जल्दी, थोड़ा थोड़ा। अभी यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, टाइम लैप्स लिया जा रहा था। अंडर कंट्रोल टाइम लैप्स लिया जा रहा था और एक गाड़ी अचानक से आ गया और इसने कंट्रोल कर दिया बेसिकली का रास्ता। हाँ चलता है। और एक चीज मैं दिखाता हूँ, ये पेड़ है, बारिश और विंड की वजह से, स्टॉर्म की वजह से ये पेड़ गिर गया। कब गिरा? कल गिरा था ना, स्टार्ट हुआ लेकिन शावर एक कल सुबह ही गिरा था। और कल सुबह ही गिरा था और हेवी शावर है। मैं सोचा था आज मैं लैपटॉप रिपेयर करने गया तो सोचा था वहाँ पर ड्रॉप करूँगा, पर वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही थी। तो हम अभी पर है गोल्फ ग्रीन पर, जहाँ पर हमने हमारा दिवाली धमाका और कौन सा वीडियो था और बिगेस्ट अनाउंसमेंट स्टार्ट हुआ था। दिवाली धमाका और द बिगेस्ट अनाउंसमेंट जो दो वीडियो थे वो हमने यहीं पर किया था। और ये वही जगह है जहाँ पर मतलब थोड़ा आगे किया था, इस बार थोड़ा और हम लोग आगे आ चुके हैं। लेक राइट, जो लेक राइट टू लेक जो है वो वीडियो, वो भी आप लोग जो रोड देख पा रहे थे वो यही रोड है। वैसे तो यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा ब्लॉग किया, अच्छा आज भी कर रहा हूँ। और देखो बारिश के मौसम में ब्लॉग, आज बिल्कुल प्लान नहीं था मेरा कोई ब्लॉग स्टॉक बनाने का, पर ये लोग कह रहे थे आने के लिए तो आ गया मैं। और जो लड़का अभी आप लोगों ने देखा उसके साथ मेरी मीटिंग हुई थी कल, मतलब मीटिंग में जस्ट व्हाट्सएप पर हमारी बात हो रही थी। तो क्लास 10 पर करता है लड़का और रोस्टिंग बहुत अच्छा रोस्टिंग करता है, वो ब्लॉगिंग भी करना चाहता है। तो आया मेरे पास कुछ सजेशंस के लिए। अब मैं क्या सजेशन दूँ, मैं तो खुद ही ब्लॉगिंग पर नया हूँ, यूट्यूब पर ही मैं खुद ही नया हूँ, बहुत दिनों से तो नहीं हूँ और कितने दिनों से हूँ आप लोगों को पता है। और हाँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है मेरा उसका दोनों का भी, क्योंकि मार्च में बहुत ज़्यादा मस्त ब्लॉग आने वाले हैं, देखे ना जरूर। तो कोलकाता की हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। अभी कैमरा ऑन करने से पहले ही बिजली चमकी, सबने देखा। जैसे कैमरा ऑन किया तभी बिजली चमकी, तो उस क्लिप को उठा नहीं पाए और बहुत ही ज़्यादा हालत और बुरी शायद हो सकती है। और कल परसों और ज़्यादा बारिश हो सकती है शायद। हाँ मतलब 2 दिनों में कलकत्ता में बहुत बारिश हो गया ऑलरेडी। अब तो देख सकते हैं पेड़ गिर चुका है उधर और पूरा रोड सब गीला है। वी आर जस्ट लिटरली स्टैंडिंग इन द डार्क। यहाँ का चाय बहुत अच्छा है, डार्क नाइट राइजेस। काकू को दिखा दो थोड़ा। आएगा यही चैनल में आएगा, आप हाई बोल दीजिए। আচ্ছা কি ব্যাপার বলো, ওয়েদারের ব্যাপারে কিছু বলো। ওয়েদার তো একটু ভালোই আছে আজকে। কাজ করে তোমাদের অসুবিধা হচ্ছে না আজকে? না না, আমাদের যত আমাদের বৃষ্টি হবে তত আমাদের ভালো, তত তাড়াতাড়ি কাস্টমার পাবো, তত টাকা বেশি পাবো। ঠিক, থ্যাংক ইউ। তো আমরা এখন প্ল্যানটা হচ্ছে এই দোকান থেকে 3টে চা নেবো, जैसे कि मैं बोला 3 चाय, इसका चाय बहुत अच्छा है। बोलবে যে इन लोग का इस दुकान का चाय बहुत अच्छा है। चलिए चाय टेस्ट करके देखते हैं। मैं बोलूँगा चलो अभी हम लोग थोड़ा चाय पियेंगे टी शॉप से और आप लोगों को एक छोटा सा सिनेमैटिक शॉट भी हमें देखने को मिल जाएगा आप लोगों को। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा होगा। बेसिकली आज वीडियो करने का प्लान नहीं था, पर अचानक से प्लान बन गया कि चलो वीडियो कर लेते हैं, इसलिए वीडियो कर रहा हूँ। और यहाँ पर लाइट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है अभी। ओपन रूट पर ही व्लॉग हो रहा है आज।
हमें निकलना पड़ेगा क्योंकि बारिश ऑलरेडी होना स्टार्ट हो चुका है। तो सोचा था, अबे ये कौन सा मुसीबत आ गया। तो सोचा था आज ब्लॉग इंटरेस्टिंग बनेगा, पर आई थिंक नहीं हो पाएगा बारिश की वजह से। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं व्लॉग। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब के बाद जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिए। उससे क्या होगा, हमारे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और अगर आपने अभी तक हमारे पुराने वीडियोज़ को चेक नहीं किया है तो प्लीज़ चेक कीजिए। आपको यहाँ पर मोटो ब्लॉग मिलेगा, ट्रैवल ब्लॉग्स आने वाले हैं मार्च में। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर पीछे से आ रहा है। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना।